अगर मेरी छादी ऊंची से होगी तो ये फल 3 गिनने तक नहीं गिलेगा। ऐ फल ने तो थादी भी फल कर दी। अगर मैंने 3 गिनने तक यहाँ से पत्थर न हिला तो तेरी छादी 7 जन्मों तक टूट जाए। अगर मैंने 10 गिनने तक अंडा टूटा तो छादी नहीं होगी। 1 2 3 4 5 10 ये अंडा नहीं टूटा छादी हो जाएगी। अंडा नहीं टूटा छादी हो जाएगी। कटेगा।